بسم الله الرحمن الرحيم. دار السلام ماسك، تونكلي بارك درايف، تورنتو، كندا. Sunday after 22nd Taraweeh, 17th of December 2000. The Bayan is presented by Hazrat Maulana Mufti Saeed Ahmed Palanpuri Sahib Damad Barakatuhu. Bismillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما هذه الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العظيم. बुजुर्गो और भाइयों, ये चंद आयात पाक हैं जो आज पढ़ी गई है। जिस सूरत में ये आयतें आई हैं उस सूरत के दो नाम हैं, सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सूरतुल क़िताल। सूरा मोहम्मद तो इसलिए नाम है कि उसके शुरू ही की आयत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम नामी आया है। कुरान करीम में चार जगह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक नाम आया है और एक जगह दूसरा नाम आया है और बाकी सब जगह या तो रसूलुल्लाह लफ्ज है या अल्लाह के बंदे सुभानल्लज़ी असरा बि अब्दिही, या तो अब्दिही लफ्ज आया है या रसूलुल्लाह लफ्ज आया है। चार जगह हुजूर का एक नाम आया है जो हुजूर के दादा ने रखा है, वो नाम नामी है मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला। और एक जगह
حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دوسرا نام آیا ہے احمد، جو جس نام سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو پیشین گوئی، خوشخبری اور اطلاع دی تھی کہ میرے بعد ایسے ایک رسول آ رہے ہیں جن کا نام نامی یہ ہے، ان کی اطلاع دینے کے لیے میں آیا ہوں۔ تو چونکہ اس سورت کے شروع میں محمد حضور کا نام پاک آیا ہے، اس لیے اس کا نام سورت محمد ہے، اور اس پوری سورت میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کا، قتال کرنے کا، جنگ کرنے کے سلسلے کے احکامات پوری سورت میں آئے ہیں، اس لیے اس کا دوسرا نام سورت القتال ہے۔ یہ سورت ان آیات پر ختم ہو رہی، جو میں نے آیتیں پڑھی ہیں ان آیات پر یہ سورت ختم ہو رہی، اور ہر سورت میں اس کے ختم پر موعظت بلیغہ، یعنی نہایت مؤثر نصیحت کی جاتی۔ جتنی صورتیں ہیں ان کی، ایک تو بہت چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، ان کا شروع در آخر درمیان ہے ہی نہیں۔ الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، پانچ آیتوں میں ختم ہو گئی، ایک ہی بات ہے۔ ایسی صورتیں نہیں، جو لمبی صورتیں ہیں ان بڑی صورتوں میں ہر صورت کے اس کے آخر میں موعظت بلیغہ ہو، نہایت کارآمد باتیں سورت کے آخر میں نصیحت کے طور پر کی جاتی ہے، نصیحت کے طور پر۔ تو اس سورت پاک کی یہ آخری موعظتیں ہیں۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، انما الحیات الدنیا لعب و لہو، اس دنیا کی لائف بس کھیل اور تماشا ہے۔ کھیل تماشے ہوتے، پکچر ہوتے ہیں، لوگ سنیما دیکھنے جاتے ہیں، تھیٹر ہوتے ہیں، توری ترگاڑے ناچتے ہیں، ڈوم ناچتے ہیں۔ توری ترگاڑے یہ گجراتی لفظ ہے، اردو میں ڈوم کہتے ہیں، ڈوم ناچتے ہیں، اور ڈرامے ہوتے ہیں اسکولوں میں، کسی اسٹیڈیم میں کھیل ہوتے ہیں، فٹ بال، والی بال، پتا نہیں کون سے بال۔ ان کا ایک ٹائم ہے، دو گھنٹے کا کھیل ہے، تین گھنٹے کا کھیل ہے، ساڑھے تین گھنٹے کا کھیل ہے، ٹکٹ لو، فیس ادا کرو، بڑی بڑی پیسے ادا کر کے وہاں پہنچو، کھیل دیکھو، بڑی طبیعت خوش۔ ساڑھے تین گھنٹے پورے ہوئے، کھیل ختم، پیسہ ہضم، کیا ملا؟ کچھ بھی نہیں۔ جو اس کے ساتھ اللہ نے تشبیہ دی ہے کہ یہ پوری دنیا کی لائف کو ایسا سمجھو، انما الحیات الدنیا لعب و لہو، یہ جو دنیا کی زندگانی ہے یہ تو کھیل اور تماشا ہی ہے۔ لعب و لہو میں تھوڑا سا فرق ہے، بیکار کام لہو ہے، بے فائدہ کام، بیکار کام لہو ہے، اور بڑا مزہ آیا، یہ لعب ہے۔ اور اگر ایک بیکار کام ہے مگر مزہ کچھ نہیں آیا تو وہ لہو، صرف لہو ہے، وہ صرف لہو ہے، اگر مزہ کچھ نہیں آیا۔ اور مزہ بڑا آیا مگر بیکار کام نہیں تھا، کارآمد تھا، تو پھر وہ لعب ہے۔ اور مزہ بھی بڑا آیا اور بیکار کام تھا تو وہ لہو و لعب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ دنیا کا کام جو ہے یہ بیکار ہے، دنیا کا کام، دنیا کو دین کے لیے، آخرت کے لیے، یہ الگ مسئلہ ہے۔ دھوکہ نہ کھائیں الفاظ سے، یہ تو ہے دنیا کو آخرت کے لیے استعمال کرنا، اور دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کرنا، یہ دنیا ہے ہی نہیں۔ ایک صاحب نے مسئلہ پوچھا تھا ابھی چند دن ہوئے، کہ ایک آدمی
कोई दुनियावी काम करता है दीन की खिदमत के नुक्ते नजर से, कोई दुनियावी इल्म सीखता है, कोई दुनियावी इल्म सीखता है दीन की खिदमत के लिए, तो जायज है या नहीं? तो मैंने उसे कहा कि भाई जब वो दुनियावी काम या दुनियावी इल्म सीख रहा है दीन की खिदमत के लिए, तो वो दुनियावी रहा कहां? अब वो दुनियावी नहीं है, उसको दुनियावी कहना ही गलत है। तो वो फर्क करें आप, ये कहा कि दुनिया की लाइफ यानी जो दुनिया ही पर यहीं तक है, दुनिया ही तक जिसका है, आगे के लिए कुछ नहीं है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो दुनिया की लाइफ है, हयात दुनिया दुनियावी जिंदगी, ये ओनली खेल तमाशा है। अगर आखिरत पेशे नजर नहीं है, ऐसे बंदा तस्वूर में लाओ, ऐसे बंदे जो इस दुनिया में पैदा होते हैं, पलते हैं, बढ़ते हैं, अक्लो फहम अल्लाह ने दी है उसे, और स्कूलों में कॉलेजों में बढ़ाते हैं, बड़े बड़े ओहदे हासिल करते हैं, बड़ी बड़ी डिग्रियां लेते हैं, बड़ा पैसा कमाते हैं, बड़ा ठाट करते हैं, फिर आंख बंद हो गई। नजीर अकबर आबादी ने कहा है कि सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लाद चलेगा बंजारा। मैंने कहा कि सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लाद चलेगा बंजारा। आंख बंद हुई, जनाजा गया, सब ठाट पड़ा रह गया। और ये पूरी जिंदगी क्या किया? खेल तमाशा। इन्नमल हयातु दुनिया लाइबुं वला, एक्सेप्शन। कुरान की छोटी सी सूरत है, उसमें यही मजमून आया है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल लदीना आमनु वामिलु सालिहात वतवासव बिलहक वतवासव बिस्सब्र। फरमाया जमाने की कसम है, वल असर जमाने की कसम है, यानी जमाना गवाह है कि तमाम इंसान घाटे में है। इन्नल इंसान लफी खुसर, एक्सेप्शन सिर्फ उन इंसानों का है जिनमें चार बातें पाई जाती, वो घाटे में नहीं है। और जिनमें ये चार बातें नहीं पाई जाती वो सब घाटे में है। दलील इंसानी तारीख, इंसान की हिस्ट्री, जमाने की कसम। जमाने की कसम यानी इंसान का जो जमाना है, इंसान की जो हिस्ट्री है, आदम अलैहिस्सलाम से नजर डालो आज तक, इंसान की हिस्ट्री इस बात की विटनेस है, गवाही देगी कि तमाम इंसान जिनमें ये चार बातें नहीं पाई जा रही वो सब घाटे में। चाहे उन्होंने दुनिया में कितना कर रोफर दिखाया हो, कितनी आन बान और शान से जिंदगियां गुजारी हों, खुदाई के दावे किए हों, बादशाह सारी दुनिया पर की हो, जन्नतें बनाई हो, कुछ ही किया हो, इंसानों की तारीख शाहिद है कि वो सब घाटे में। क्यों? खेल खत्म हो गया, तमाशा खत्म। और वो इंसान जिनमें चार बातें हैं वो क्या हैं? ईमान, इल्लल्लज़ीना आमनु, नेक काम, वामिलु सालिहात। नेक काम में एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। लोग ये समझते हैं कि नेक काम नमाज पढ़ लेने का नाम है। नमाज पढ़ता है तो नेक काम करता है, और अगर बहुत छलांग लगाएगी तो ज़कात भी देता हूं, और बहुत परवाज कर ली तो रोजा भी रखता हूं, और आखिरी चीज हज भी किया हो उसने, तो ये बड़ा नेक आदमी, नेक काम करता है। मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। ये चार काम यकीनन नेक काम हैं और नेक कामों की जड़ और बुनियाद है, मगर यही काम नेक काम नहीं है। नेक काम तो बहुत लंबा दायरा है, और उसे मुसलमान, आज का मुसलमान नहीं समझता। आज का मुसलमान समझता है बस यही चंद इबादतें हैं, ये कर लो, नेक काम हो गए, हमारा फरीज अदा हो गया, छुट्टी हो गई। हालांकि इंसान की जिंदगी, इंसान की लाइफ तकसीम है पांच हिस्सों में, और उन पांचों हिस्सों में अल्लाह ताला ने हिदायत दी है कि देखो ये राइट वे है, ये रॉन्ग वे है।
जो गलत रास्ता है उससे बचकर जो सही रास्ता है पर पांचों शोबों के अंदर चलोगे तो अमीलु सालिहात का मिसदाक बनोगे। सिर्फ नमाजें पढ़ लेने से अमीलु सालिहात का मिसदाक नहीं बनेगा जी। वो पांच शोबे क्या हैं? इबादात, मुआमलात, मुआशरत, अखलाक और ईमानियत, एतिकादात। शुरू में एक छोड़ दिया, एतिकादात, इबादात, मुआमलात, मुआशरत और अखलाक। सब कुछ कर रहा है ईमान सही नहीं, अल्लाह पर ईमान सही नहीं, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान सही नहीं, अल्लाह की किताबों पर ईमान सही नहीं, अल्लाह के रसूलों पर ईमान सही, बेकार है सभी इबादतें। तो ईमानियात जो है वहां भी सही और गलत है। फिर इबादात, इबादात में ये इबादतें करनी है और इस तरीके पर करनी है। अब एक आदमी इबादत करता ही नहीं या गलत तरीके पर करता है तो बेकार है। एक आदमी नमाज पढ़ता ही नहीं या पढ़ता है तो सलाते माकूस पढ़ता है। एक जमाना था, उस जमाने में एक नमाज पढ़ते थे लोग सलाते माकूस, उसमें सर के बल ऊंधे खड़े होते थे, पैर ऊपर करते थे और सर नीचे करते थे और फिर नमाज पढ़ते। पता नहीं किस तरह पढ़ते, किताबों में लिखा है, मैंने भी किसी को देखा नहीं इस तरह पढ़ते हुए। उसका नाम है सलाते माकूस, सर के बल खड़े होते थे और खड़े होकर नमाज पढ़ते थे। ऐसा क्यों करते थे? जोगीपना। ये जो हिंदुओं में योगी हैं, उन योगियों के यहां ऐसी पूर्व मशक्कतें इबादतें की जाती हैं और उन्हीं में इंसान अपना कमाल समझता है कि कमाल इसी से हासिल होगा। एक साधु हमें सहारनपुर में तालिबे में मिला था तो मालूम हुआ कि वो 30 साल से बैठा ही नहीं, खड़ा ही खड़ा। 30 साल गुजर गए वो बैठा ही नहीं, खड़ा ही खड़ा है। तो हमने उससे पूछा, सहारनपुर के बाद एक नदी थी वहां नहाने जाते थे, वहां एक मंदिर था उसमें से, तो हमने उससे पूछा भाई तू सोता कैसे है? तो उसने ले जाकर बताया, दो रस्सियां बांध रखी थी उसने, एक यहां पहन लेता था एक यहां पहन लेता था, तो खड़ा खड़ा सो गया। उसने दिखाया हमें जो दो रस्सियां बांध रखी, एक पैन पहन ले गया, पहन सो गया। अब ये उनके यहां कमाल हासिल करने का एक गोया फार्मूला है। कोई 3 मन लोहा हर वक्त पहने ही रहेगा। ऐसा भी देखा हमने एक साधु के, 3 मन यानी गुजराती मन नहीं, गुजरात में तो 20 किलो का मन होता है नहीं, 40 किलो वाला मन, 20 किलो लोहा पूरे जिस्म पर हर वक्त पहने ही है, बैठा है, खड़ा है, चलता है, फिरता है, 20 किलो वो क्या, 3 मन लोहा पहन रखा है। और ये उसके गोया बुजुर्गी हासिल करने का, साधु बनने का। यही सन्यासी, जो सन्यासी बनते हैं इसी तरह से बनते हैं, योगी इसी तरह से बनते हैं। और ये हिंदुओं में नहीं, इन ईसाइयों के अंदर भी ये चीज थी और अब भी होगी, हम तो चूंकि उनके करीब नहीं अब भी होगी। और इसका नाम उनके यहां था रहबानियत। कुरान करीम में आगे जिक्र आ रहा है, वो रहबानियत निब तदऊहा मा कतबनाहा अलैहिम। रहबानियत उन्होंने खुद घड़ी है, अल्लाह ताला फरमाते कि इन ईसाइयों ने रहबानियत खुद घड़ी है, हमने उन पर लाजिम नहीं की थी। तो सभी कौमों के अंदर इस तरह की हिमाकतें हैं, वही हिमाकतें किसी जमाने में रही है। सलाते माकूस के ऊंधे खड़े होकर नमाज पढ़ो, ये नमाज है, ये रॉन्ग नमाज है, इससे अल्लाह की नजदीकी थोड़ी हासिल होगा, इससे तो और अल्लाह से दूर होगा। अल्लाह की नजदीकी हासिल करने वाली नमाज वो है जो अल्लाह के रसूल ने सिखलाई। उसी तरीके पर आप नमाज पढ़कर अल्लाह की नजदीकी हासिल कर सकते हैं, अपने अपने तरीके पर नमाजों के तरीके निकाल निकाल करके अल्लाह की नजदीकी नहीं हासिल हो सकती। तो ईमानियत, ईमानियत के बाद दूसरा मरहला है इबादत का, फिर मुआमलात। मुआमलात यानी जो हम कारोबार करते हैं, बेचना, खरीदना, किराए पर देना, बटाई पर देना, नौकर रखना, ये करना, लंबे चौड़े अबवाब हैं। जितना हम दुनिया में किसी तरह का कोई डीलिंग करते हैं किसी के साथ, बिजनेस करते हैं किसी के साथ, वो सब मामलात
ہر معاملے میں اللہ نے احکام دیے ہیں کہ دیکھو یہ اس طرح جائز ہے، اس طرح ناجائز ہے. جائز طریقے پر معاملات کرتا ہے تو وہ نیک کام کرتا ہے، اور اگر اس کے معاملات جائز طریقے پر نہیں ہے تو وہ نیک کام کرنے والا نہیں، اس لائن میں نیک کام کرنے والا نہیں. چوتھی چیز ہے معاشرت. معاشرت کے معنی ہے رہن سہن. انسان مدنی طبع ہے، یعنی انسان جو ہے جانوروں کی طرح الگ الگ رہنے کے فطرت نہیں رکھتا، انسان مل جل کر رہنے کا مزاج رکھتا ہے. اور جب مل جل کر رہیں گے تو فیملی لائف وجود میں آئے گی، اور فیملی لائف وجود آئے گی تو ماں باپ ہوں گے، اولاد، ماں باپ اور اولاد کے معاملات آپس کے ہوں گے، پھر میاں اور بیوی کے معاملات آپس میں ہوں گے، بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ معاملات ہوں گے، چچا اور خاندان کے ساتھ معاملات ہوں گے، نیبر اور پڑوسیوں کے ساتھ معاملات ہوں گے. یہ طرح طرح کے دائرہ پھیلتا چلا جائے گا. یہ سب معاشرات رہن سہن ہے. اس پورے معاشرت میں ایک ایک مسئلے کو شریعت نے طے کر دیا ہے کہ بیوی کے یہ حقوق ہیں، اس کو یہ ملنے چاہیے، اور بیوی پر یہ حقوق ہیں، وہ اسے ادا کرنے چاہیے، شوہر کے یہ حقوق ہیں، یہ اسے ملنے چاہیے، اور شوہر پر یہ حقوق ہیں، یہ اسے ادا کرنے چاہیے، باپ پر یہ حق ہے، اسے اولاد پر ادا کرنا چاہیے، اور باپ کے یہ حقوق ہیں جو اولاد کو ادا کرنے چاہیے. اسی طرح سے اولاد پر بھی حقوق ہیں، اولاد کے لیے بھی حقوق ہیں، بادشاہ کے لیے بھی حقوق ہیں، بادشاہ پر بھی حقوق ہیں، پبلک کے لیے بھی حقوق ہیں، پبلک پر بھی حقوق ہیں. وقتی سالہ یہ تمام جو سب معاشرت کے سلسلے میں، رہن سہن کے سلسلے میں جو شریعت نے احکام دیے ہیں، ان تمام احکام کا فالو کر کے زندگی گزارنا، یہ نیک عمل ہے. آخری اخلاق، مورل. انسان کا ظاہر ایک ظاہر ہے، یہ بگڑتا ہے. آدمی صابن لے کر دھوتا ہے، صاف کرتا ہے، تیل ڈالتا ہے، کنگھا کرتا ہے، خوبصورت بنتا ہے، پگڑی باندھتا ہے، اور ظاہر اچھا بھی ہوتا ہے، بھوڑا بھی ہوتا ہے. تو بھوڑا بھی ہوتا ہے تو بھی اسے خوبصورت بنا لیتا ہے کپڑوں وغیرہ کے ذریعے سے. میرے بھائیو، اسی طرح سے ایک انسان کا انسائیڈ ہے، ایک انسان کا باطن ہے. یہ باطن بھی نیچرلی اچھا برا ہوتا ہے، پھر کسی میں اچھائی غالب ہوتی ہے، کسی میں برائی غالب ہوتی ہے. ایک آدمی اچھا خوبصورت بھی ہے، بدصورت بھی ہو سکتا ہے، کسی میں خوبصورتی غالب ہوتی ہے، کسی میں بدصورتی غالب ہوتی ہے. اسی طرح سے جو انسائیڈ ہے، انسائیڈ بھی اچھا برا ہوتا ہے، اور کسی میں اچھائی غالب ہوتی ہے، کسی میں برائی غالب ہوتی ہے، اور اس انسائیڈ کو بھی انسان خوبصورت بنا سکتا ہے. اس کے خوبصورت بنانے کے بھی طریقے ہیں، جیسے ظاہر ہے. وہ جو انسائیڈ ہے، اس کے جو اچھا پہلو ہے، اس کا نام ہے اخلاق حسنہ. اور اندر جو برا پہلو ہے، برے پہلو کے نام ہے برے اخلاق، اور ان کو سنوار کر رکھنا، ان کو سنوار کر رکھنا، یہ شریعت کا حکم ہے. برے اخلاق کو سنوار کر اچھے اخلاق بناؤ. برے اخلاق اپنے اندر ہیں، اسے دباؤ. دبا کر کے ختم تو نہیں ہوں گے، ختم نہیں ہوں گے، وہ تو نیچرلی ہیں. لہذا دبا کر کے اس کو ختم کرو، اور اچھے اخلاق کو سامنے لاؤ اور وہ برتو. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. میں اس لیے مبعوث کیا گیا ہوں، بھیجا گیا ہوں، تو جتنے اچھے اخلاق ہیں وہ سارے اپنی امت کو تعلیم دے دوں. سارے اچھے اخلاق اپنی امت کو تعلیم دینے ہی کے لیے میں مبعوث کیا گیا ہوں. جب حضور اسی کام کے لیے مبعوث کیے گئے ہیں، تو اب یہ اچھے اخلاق شریعت کا جز ہوئے یا نہیں ہوئے؟ تو میرے بھائیو، انبیاء جو اللہ کے یہاں سے دین لے کر آتے ہیں، اس کے یہ پانچ شعبے ہیں: ایمانیات، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاق. آج
ईमान के सिलसिले में थोड़ी बहुत मेहनत हम कर लेते हैं, इबादात भी अल्हम्दुलिल्लाह किसी न किसी हद तक अदा हो रही है, लेकिन जहां से शुरू होता है मामला, मामलात, मुआशरत, अखलाक, गौर करो आज हम कितनी फिक्र करते हैं इन तीन बाबों में। तिर्मिजी शरीफ में रिवायत है, हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है, हजरत फारूक आजम अमीरुल मोमिनीन है, वो जो कहेंगे वो कानून है। फरमाया ला यबि फी सूकना मल्लम यतफक्का फिद्दीन, फरमाया कि न बेचे हमारी मार्केट में वो शख्स जो दीन की समझ बूझ नहीं रखता। ला यबि फी सूकना मल्लम यतफक्का फिद्दीन, यानी आज के अल्फाज में यूं कहो कि उन्होंने कानून से डिक्लेयर किया कि जो मसाइल फिकहिया और मामलात के मसाइल फिकहिया से वाकिफ नहीं है उसे शॉप खोलने का लाइसेंस नहीं मिलेगा। आज की इस्लाह में यूं कहो कि मार्केट में शॉप खोलने का लाइसेंस उसी को मिलेगा जो मसाइल फिकहिया से वाकिफ है मामलात के, कि मामलात कौन सा जायज है कौन सा नाजायज है, क्या तरीके हैं, जो इसका सनद पेश करेगा कि वो इस मामलात को जानता है उसी को लाइसेंस मिलेगा दुकान खोलने का, उसके बाद दुकान खोलने का लाइसेंस नहीं मिलेगा। आज जो मसाइल जानता है उसे मार्केट में कोई घुसने ही नहीं देता है कि मौल साहब तुम्हें तो मस्जिद में रहो, अहीं कहीं आज ही गया तुम्हें। कहा मुल्ला की दौड़ मस्जिद पर, ये मार्केट में तुम कहां से आ गए, वहीं मस्जिद में रहो। का जो मसाइल जानता है उसको बेचारे को मस्जिद दे दी, मुल्ला की दौड़ मस्जिद पर। और मार्केट में वही काबिज है जो एक मसला नहीं जानता, मामला का, मेरी मुराद मामला है, मामला का एक मसला नहीं जानता, वही मार्केट पर काबिज है। इमाम मोहम्मद अलैहिर रहमा नाम सुना है कभी, इमाम आजम के शागिर्द हैं, इमाम अबू हनीफा के दो शागिर्द, इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद, और सारी फिका इमाम अबू हनीफा की इमाम मोहम्मद ने मुरतब की है, अपनी किताबों में लिखी है। इमाम अबू हनीफा की कोई खास किताब नहीं, एक दो किताबें उनकी तरफ मंसूब हैं, उसमें भी लोग शक करते हैं। इमाम अबू यूसुफ की भी हदीस में एक दो किताबें, फिका में उनकी भी कोई किताब नहीं, और फिका की सारी किताब इमाम मोहम्मद ने लिखी है, और आज हम सब हनफी हैं इमाम मोहम्मद की किताबों की बदौलत। वह उस जमाने के बहुत बड़े राइटर थे, उनके मुकाबले का कोई राइटर नहीं था उस वक्त में। तो किसी ने हजरत से पूछा मा सन्नफ्ता फी तसव्वुफ, आप बहुत बहुत लिखाड़ आदमी हैं, बहुत किताबें लिखी हैं, इल्मे तसव्वुफ में आपने कौन सी किताब लिखी। तो हजरत ने फरमाया सन्नफ्त किताब अल बुयू मिन अल असल फी तसव्वुफ, फरमाया कि मेरी जो किताबुल असल है जिसका दूसरा नाम मबसूत है, उसकी जो किताबुल बुयू है वो मैंने तसव्वुफ में लिखी। किताबुल बुयू यानी बेचने खरीदने के जो मामलात हैं, कैसे बेचा जाए, कैसे खरीदा जाए, क्या जायज है क्या ना जायज है, का ये सब मैंने तसव्वुफ में लिखा है। क्योंकि अगर पेट में हराम लुकमा है तो कितना भी अल्लाहु अल्लाहु करो कोई अनवार नहीं आने के, तसव्वुफ में तो अल्लाह अनवारी हासिल करने के लिए रियाजतें की जाती हैं। हराम तो खा रखा है, हराम तो पी रखा है, अब तो घंटा क्या सुबह से शाम तक अल्लाहु अल्लाह करो कोई अनवार नहीं आने के। तो फरमाया कि मैंने मबसूद की किताबुल असल जो है ये तसव्वुफ में लिखी है कि जब तक मामला सही नहीं होंगे, आदमी के पास आमदनी सही नहीं होगी। वो हदीस शरीफ तो याद होगी आपको कि कयामत के दिन बंदा जब अल्लाह के सामने खड़ा किया जाएगा तो जब तक पांच सवाल के वो जवाब न दे दे अल्लाह के सामने से वो हट नहीं सकेगा। उन पांच सवाल में से तीन सवाल तो माल के बारे में, मिन अयन तसबहु वफीमा अनफकहु, और क्या है, तीन सवाल तो माल के बारे में है कि तुमने माल कमाया कहां से, फिर सवाल है कि माल तुमने खर्च कहां किया।
تو یہ مال کمائی کے بارے میں مسلمان آزاد نہیں ہیں، اس کے لیے قرآن و حدیث نے ساری ہدایت دی ہیں، مگر ہم نے معاملات کو گویا شریعت کا کوئی جز ہی نہیں سمجھا، اور ہم چاہتے ہیں کہ نماز روزہ کر لیے، معاملہ جیسے کریں، ہم آزاد ہیں، آزاد نہیں. اور مورل اور اخلاق کا تو جنازہ نکل گیا. اس وقت دنیا میں مورل اور اخلاق میں جو قوم سب سے پیچھے ہے وہ مسلمان، اور دوسری سب قومیں مسلمانوں سے آگے نکل گئی، اور اسلام نے جو اخلاق سکھلائے تھے وہ اخلاق انہوں نے اپنا لیے، وہ آگے نکل گئے، مسلمان دیکھنے چلا گیا ہے. جن کا پیغمبر ہی اس لیے تشریف لایا تھا کہ سارے اچھے اخلاق اپنی امت کو سمجھا دیں، وہ امت اتنی پیچھے چلی گئی کہ آج اخلاق کے سلسلے میں مسلمان کا کسی جگہ پر شمار قطار نہیں. میں ایک مثال دوں آپ کو، آپ حضرات میں سے بہت سے واقف ہوں گے. ہماری قوم، میری قوم پالن پور کے لوگ، یہ سب بامبے میں دھندا کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اچھے کاروبار ہیں ان کے، اب تو طرح طرح کے کاروبار کرنے لگے، لیکن شروع میں جب یہ پالن پور سے شروع میں بامبے گئے تھے تو ان کے پاس گھوڑا گاڑیاں تھیں، بامبے میں گھوڑا گاڑیاں چلاتے تھے. پھر جب گھوڑا گاڑیوں کا زمانہ گزر گیا، ٹیکسی آئی، تو یہ قوم ٹیکسیاں چلاتی تھی، اور اللہ کے فضل سے ظاہری لباس، داڑھی وغیرہ سب ہوتا تھا. تو کوئی بمبئی جاتا تھا تو لوگ اسے ہدایت کرتے تھے کہ دیکھو کسی داڑھی والے کی ٹیکسی میں بیٹھی ہو. یہ باقاعدہ لوگ ہندو تک ہدایت کرتے تھے کہ بمبے اتر کر جو باہر نکلو تو داڑھی والے کی ٹیکسی میں بیٹھی ہو، وہ دھوکہ نہیں دے گا، غلط جگہ پہ پھنسائے گا نہیں. یہ تھا، اور آج بھی الحمدللہ تھوڑا بہت ہے، وہ بات تو نہیں رہی اب، جو میرے بچپن میں تھی وہ بات تو نہیں رہی، لیکن آج بھی ہے بڑی حد تک کہ اگر کوئی پالن پوری داڑھی والا اسلامی لباس میں، کرتے پجامے میں اگر ٹیکسی والا ہے تو ہر آدمی پہلے اس کی ٹیکسی کرے گا. ان کو یہ اطمینان ہے کہ یہ جھوٹ نہیں بولے گا، دھوکہ نہیں دے گا، غلط جگہ نہیں لے جائے. اس کے برخلاف جب میں یہاں اپنے دوستوں سے کہتا ہوں کہ بھئی داڑھی رکھو، تو کہتے ہیں مول صاحب جاب نہیں ملے گا یا جاب چھوٹ جائے گا. یہاں مسلمان یہ عذر پیش کرتے ہیں، میں اپنے دوستوں سے ملنے والوں سے کہتا ہوں داڑھی رکھو تو مسلمان ہو، تو یہ کہتے ہیں کہ جاب نہیں ملے گا، جاب ہے تو چھوٹ جائے گا. میں ان سے کہتا ہوں اللہ کے بندو، یہ سکھ، ان کو داڑھی اور پگڑی کے ساتھ جاب ملتا بھی ہے، کبھی نہیں چھوٹتا، تمہارا ہی چھوٹ جائے گا. ہم پوری دنیا کے اندر سیکھ ہیں، داڑھی اور پگڑی کے ساتھ ان کو ساری دنیا میں جاب مل رہے ہیں، کہیں بھوکے نہیں مر رہے. اور ایک مسلمان ہی ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ داڑھی رکھوں گا تو میرا جاب چھوٹ جائے گا، جاب نہیں ملے گا. بات یہ نہیں ہے، بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ داڑھی کے ساتھ داڑھی والا مورل بھی پیش کرنا پڑتا ہے، اور اپنی داڑھی کی ساکھ بنانی پڑتی ہے، اور یہ اعتماد پیدا کرنا پڑتا ہے کہ ہر آدمی رونگ ہو سکتا ہے، داڑھی والا رونگ نہیں ہو سکتا. جب یہ ہم ساکھ پیدا کریں گے تو سب سے پہلے مورل آپ کو، جاب آپ ہی کو ملے گا، اور دس مرتبہ وہ آپ کی خوشامد کر کے جاب پر رکھے گا. لیکن صرف داڑھی نہیں، داڑھی کے ساتھ داڑھی کا مورل بھی پیش کرنا پڑتا، داڑھی والے اخلاق بھی پیش کرنے پڑتا. بامبے میں جو داڑھی والے کی ٹیکسی تلاش کرتے ہیں لوگ، تو وہ داڑھی کی وجہ سے کرتے ہیں نہیں، وہ داڑھی کے پیچھے ایک مورل ہے، وہ داڑھی کے پیچھے ایک اخلاق ہے. آج ہمارے اخلاق کا تو جنازہ نکل گیا، تب صرف داڑھی میں تو پھر اسے دھوکے باز سمجھتا. آپ تو کہتے ہیں جو داڑھی ہے دھوکے باز ہے، جیسا کہ مصر میں کہتے ہیں کہ جس کی لمبی داڑھی وہ یہودی، مصر والے یہ سمجھتے ہیں کہ جس کی لمبی داڑھی وہ یہودی، اس لیے وہاں شیخ الحدیث بھی داڑھی نہیں رکھتا، کیونکہ یہودی کون بنے وہاں، اظہر کا شیخ الحدیث، اس کی بھی داڑھی نہیں ہوتی. تو میرے بھائیو، اچھا آج ہم اخلاق پر کوئی گفتگو ہی نہیں کرتے. آج 22ویں رات ہے، میں نے کتنی تقریریں اخلاق پر کی آپ کے سامنے، کوئی بھی نہیں کی، نہ آپ نے کوئی پوچھا، نہ آج ہم اخلاق پر کوئی کتاب سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں، نہ اس اخلاق پر کوئی مطالعہ کرتے ہیں، نہ اخلاق پر کوئی سیکھتے ہیں، نہ اخلاق کی حدیثوں کو یاد کرتے ہیں کہ اسلام نے کن اخلاق کی تعلیم دی ہے. گویا اخلاق تو ہماری زندگی کا کوئی حصہ ہی نہیں رہا، مسلمان کی زندگی کا کوئی حصہ ہی نہیں رہا. یہ جو صورتحال میرے بھائیو ہو گئی، یہ غلط ہے. اخلاق کی کتابیں حاصل کرو، اخلاقیات پر ساری کتابیں ہیں، اور حدیث کی ہر کتاب میں اخلاقیات کا باب ہے،
اخلاق النبی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق تو پوری کتابیں ہیں. تو یہ کتاب لے کر مسلسل بار بار پڑھو اور حضور کے ان اخلاق کو یاد کرو اور ان اخلاق کو یاد کر کے اسے اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کرو. اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ حضرات کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے. میں اصل مضمون یہ بیان کر رہا تھا کہ اسلام کے یہ پانچ شعبے ہیں, ان پانچوں شعبوں میں ایک شخص یا ایک کمیونٹی اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارتی ہے تو وہ کمپلیٹلی عمل الصالحات کا مصداق ہے, ورنہ پھر وہ پارشیلی ہے, جزوی ہے, کمپلیٹلی عمل الصالحات کا مصداق نہیں. تو ایمان نیک کام, نیک عبادتیں نہیں, نیک کام اس میں سب آ گیا. اور ایک دوسرے کو یہ تاکید کرنا, یہ فہمائش کرنا, یہ سمجھاتے رہنا کہ اللہ نے جو سچا دین برحق دین بھیجا ہے اس دین کو مضبوط پکڑے رہو. وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ. آج یہ چیز بھی نہیں رہی ہمارے اندر. ہر آدمی اپنے طور پر آزاد ہے, جس کو نماز پڑھنی ہے پڑھے, نہیں پڑھنی ہے نہ پڑھے. باپ ہے بیٹے کو نہیں کہہ رہا, بیٹا ہے باپ کو نہیں کہہ رہا, بھائی بھائی کو نہیں سمجھا رہا, چچا بھتیجے کو نہیں سمجھا رہا. سب آزاد ہے, جس کو پڑھنا ہو پڑھے, نہ پڑھنا نہ پڑھے. حالانکہ خسارے سے نہیں, کسی کمیونٹی کے خسارے سے نکلنے کے لیے تو یہ ضروری ہے کہ پوری کمیونٹی کا ہر فرد ہے ایک دوسرے کو تواصل باب تفاعل ہے, ایک دوسرے کو یہ وصیت کرے یعنی تاکید کرے کہ دیکھو اللہ نے جو دین سچا دین بھیجا ہے اس سچے دین کو مضبوط تھامے رکھیو, یہ ہاتھ سے نہیں چھوٹنا چاہیے. قرآن کریم میں ہے ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. تمہارے اندر ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جس کا کام کیا ہو, اللہ کے دین کی طرف بلائے اور جو نیکی کے کام ہیں, معروف کام ہیں, اچھے کام ہیں, ان کا لوگوں کو حکم دے, اور جو برائی کے کام ہیں ان برائی کے کاموں سے لوگوں کو روکے. آج مسلمانوں میں ایسی کوئی جماعت نہیں رہی. اللہ کی طرف دین کی طرف تو بلانے والے ہیں بندے, لیکن برائیوں سے لوگوں کو روکنا, اچھائیوں کو لوگوں کا حکم دینا, کوئی جماعت نہیں رہی دنیا کے اندر جو یہ کام کرتی ہے. اور اللہ فرما رہے ہیں ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون. پھر کیا ہے آگے, اولئک ہم المفلحون. فرمائے یہی لوگ, یہی اونلی یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. کامیابی کا مدار ان تین چیزوں پر ہے. آج یہ تین چیزیں کہاں رہی ہمارے اندر؟ تو تواصل بالحق بھی, تواصل بالحق کہیں نہیں رہا. کوئی کسی کو نہیں کہتا کہ دیکھو بھائی اللہ نے جو دین بھیجا ہے یہ ایک بہت قیمتی دولت ہے, یہ دولت ہاتھ سے نہیں چھوٹنی چاہیے. یہ کوئی کسی کو نہیں سمجھاتا. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کی وفات ہونے لگی ہے تو تمام بیٹوں کو, 12 بیٹے تھے حضرت کے, حضرت نے سب کو بلایا اور اس وقت جو وصیت کی ہے قرآن میں آئی ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک. فرمایا کہ جب یعقوب علیہ السلام کے پاس موت حاضر ہوئی, یعنی مرض موت ہے, آخری وقت ہے, تو سب بیٹوں کو بلایا اور یہ کہا کہ بیٹو میرے تو موت کا وقت آ گیا ہے, مجھے یہ بتاؤ میرے مرنے کے بعد تم کس کی بندگی کرو گے, کس کی عبادت کرو گے. تو سب بیٹوں نے کہا کہ ہم آپ کی اور آپ کے اسلاف حضرت اسحاق, حضرت یعقوب کے والد ہیں, حضرت اسماعیل یہ چچا ہیں, حضرت ابراہیم دادا ہیں, ان کا جو رب ہے اور انہوں نے جس خدا کی تعلیم دی ہے ہم اس کی بندگی کریں. یہ واقعہ قرآن کریم میں کیوں آیا ہے؟ ہمارے لیے اس میں کوئی نصیحت ہے یا ویسے تاریخی واقعہ ہے؟ آج کتنے باپ ہیں کہ جنہوں نے مرتے وقت اپنی اولاد کو ایسی کوئی وصیت کی ہو؟ ہے کوئی باپ ہے؟ اللہ ماشاء اللہ ہو سکتا ہے.
अच्छा ये वसीयत ये जरूरी नहीं है कि बिल्कुल सांस निकलते वक्त करो, उसे पहले भी कर सकते हैं, उसे पहले भी कर सकते हैं। आदमी जब ये देखे कि अब मौत का वक्त करीब है, बज़ाहिर असबाब जिंदगी आखिर है, बुढ़ापा आ गया, तो अब ऐसे वक्त में वो वसीयत कर सकता है, वो आखिर की वसीयत शुमार की जाएगी। और बड़े बड़े अकाबिर हैं, उन्होंने अपनी जिंदगियों के आखिर में ऐसी वसीयतें अपनी औलादों को भी की और उम्मतों को भी की। हजरत थानवी ने वसीयतें की, हजरत शाह वली उल्लाह साहब ने वसीयतें की, इमाम आजम ने वसीयतें की। मगर आज हम में से कोई बाप अपनी औलाद को ये वसीयत नहीं वसीयत करेगा तो क्या करेगा, देखे तू कारोबार बढ़ाइए पीछे न रह जाइए, अरे तू उधर सीधे धंधे कीजिए और इस गांव में सबसे बड़ा मालदार बन जाइए, यही नसीहतें बाप करके दुनिया से जाता है। जो नसीहत करना है, जो कम्युनिटी को टिराने के लिए, टिराना जानते हो पानी के ऊपर टिराना, जो नसीहतें कौम को कम्युनिटी को टिराने के लिए जरूरी है, वो तो कम्युनिटी का एक फर्द भी नहीं करता तो कम्युनिटी कहां से टिरेगी। और अगर बाप मरते वक्त अपनी सारी औलाद को इकट्ठा करके ये बात कहकर मरेगा तो किसी न किसी दिन औलाद के दिमाग पर चोट पड़ेगी कि अब्बा ने मरते वक्त हमसे ये कहा था। लेकिन अब तो अब्बा को कोई फुर्सत ही नहीं कहने की, सब कुछ कहने की फुर्सत है, यही कहने की फुर्सत नहीं। और चौथी चीज है वह तवासव बिस सब्र, पूरी कम्युनिटी एक दूसरे को ये वसीयत करे, ये ताकीद करे कि अल्लाह के दीन को मजबूत पकड़ने की वजह से, अल्लाह के दीन पर अमल पैरा होने की वजह से, अल्लाह के दीन को थामे रखने की वजह से, जैसे भी हालात आए सब्र करना, अंगेज करना, ये वसीयत करे हर एक। क्यों, आज का जमाना मेरे भाइयों इतना आसान नहीं। हदीस शरीफ में बतलाया गया है सयाती अलन्ना से जमानुन الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر, फरमाया ऐसा जमाना करीब आने वाला है कि उस जमाने में अपने दीन पर जमने वाला ऐसा होगा जैसे हाथ में चिंगारी पकड़ने वाला। हाथ में चिंगारी पकड़ना कितना मुश्किल है, इतना ही दीन पर जमना मुश्किल है। आज वो जमाना सारी दुनिया में आ गया है, इन मगरबी मुल्कों में नहीं, सारी दुनिया में आ गया है। ऐसे हालात में सब्र के बगैर दीन पर नहीं जमा जा सकता। लिहाजा इस सब्र की फहमाइश करना और एक दूसरे को सब्र की वसीयत करना, ये चार काम जिस कम्युनिटी में होते हैं, ईमान, नेक काम, दीन हक पर जमने की फहमाइश और सब्र हिम्मत से काम लेने की फहमाइश, ये चार काम जिनमें है इनका तो एक्सेप्शन है इल्ला, और बाकी तमाम इंसान घाटे में और खसारे में है। दलील इंसान की हिस्ट्री, जल्दी जल्दी नजर डाल लो, आदम अलैहि सलातो व सलाम के दो बेटों का मामला सामने लाओ, कुरान में आया है वतलो अलैहिम नबा अबनै आदम बिल हक, अल्लाह की बारगाह में दोनों ने कुर्बानी पेश की, एक की कुर्बानी कबूल होगी एक की नहीं हुई, तो वो जिसकी कुर्बानी नहीं हुई उसमें इखलास नहीं था, वो नहीं हुई तो उसने अपने भाई से कहा मैं तुझे जान से मार डालूंगा, क्यों भी क्या गुनाह है, तेरी कुर्बानी क्यों कबूल हुई, अरे तेरी कुर्बानी क्या क्यों कबूल हुई, ये भाई का गुनाह थोड़े, मार डालना तो अल्लाह मियां को मार डाल, अल्लाह मियां ने कबूल की, भाई का इसमें क्या दखल है, नहीं अल्लाह मियां ने क्यों कबूल किया मैं तुझे जान से मार डालूंगा। उस भाई ने कहा कि भाई मेरा कोई कसूर नहीं है और अगर तू मुझे जान से मार डालेगा तो मर जाऊंगा, बाकी मैं तुझे नहीं मारूंगा, मैं अपना और तेरा गुनाह लेकर जहन्नम में नहीं जाना चाहता, तू अपना और मेरा गुनाह लेकर जहन्नम में जाना हो जा, तुझे अगर अपना और मेरा गुनाह लेकर जहन्नम में जाना हो जा, मैं तो तेरा और अपना गुनाह लेकर जहन्नम में नहीं जाना चाहता, इसलिए अगर तू मुझे मारने भी आएगा तो मैं हाथ लंबा नहीं करूंगा। बिलाखिर उसने उसको कत्ल कर दिया, कुरान करीम में यह वाकया है। और वो अल्लाह का अच्छा बंदा मर गया, शहीद हो गया, दुनिया से चला गया,
और वो कातिल दुनिया में मालूम नहीं कितने जमाने तक बनबनाता रहा, लेकिन कौन कामयाब रहा? ये जो शहीद हुआ ये कामयाब रहा। और जिसने जो जिंदगी में चंद बहारें लूटी, जो कुछ दिनों तक ऐश करता रहा, हुजूर ने फरमाया कि उस वक्त से लेकर कयामत तक जितने नाहक कत्ल होंगे, उन नाहक कत्लों में से एक हिस्सा गुनाह का आदम अलैहिस्सलाम के उस पहले बेटे को जरूर पहुंचे। कोई ठिकाना है इसके गुनाह का? कयामत के दिन इसके गुनाहों का कोई ठिकाना रहेगा? तो कामयाबी ये नहीं है, कामयाबी ये है। और आगे बढ़ो, नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का मामला कुरान ने पेश किया है, इस दरमियान की तारीख नहीं पेश की गई। नूह अलैहिस्सलाम इंसानों के दूसरे बाप हैं, जैसे इस वक्त दुनिया में जितने इंसान हैं ये आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, इसी तरीके से इस वक्त दुनिया में जितने इंसान हैं ये नूह अलैहिस्सलाम की औलाद है। और नूह अलैहिस्सलाम के अलावा जो लोग थे वो या तो तूफान में डूब गए या उनकी नस्लें मुनक़ते हो गई। और आगे जो नस्लें चली हैं वो सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम के बेटों से चली हैं। कुरान करीम में है वजअलना ज़ुर्रियतहु हुमुल बाक़ीन, इसीलिए हदीस शरीफ में हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी कहा गया कि सेकंड आदम। उनका किस्सा कुरान करीम में बड़ी तफसील से है। एक तरफ उनकी कौम है, कौम के मगरूर रुआसा हैं, चौधरी हैं, लीडर हैं, मालदार हैं, अरबाब हुकूमत हैं। एक तरफ नूह अलैहिस्सलाम लबिथा फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला खम्सीन आमा, लेकिन इतनी लंबी कश्मकश के बाद नतीजा क्या रहा? नतीजा ये रहा कि वो सब गरकाब हुए, पानी में डुबा दिए गए, और ये चंद नीच निकम्मे रजील मामूली इंसान वही बचे। अल्लाह ने इनको बचाया और आज सारी दुनिया उन्हीं से आबाद है। उससे आगे चलो, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दास्तान आती है। नूह अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद कितना जमाना गुजरा है कोई नहीं बता सकता। आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के बीच में कितना जमाना गुजरा है कोई नहीं बता सकता। और नूह अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बीच में कितना जमाना गुजरा है ये भी कोई नहीं बता सकता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और वो बादशाह जिसने जन्नत बनाई थी नमरूद, और उसका मुकाबला और आग में डालना ये सारी दुनिया जानती है। वो इब्राहिम जिसका पूरी बस पूरे शहर में कोई हमनवा नहीं, बाप भी हमनवा नहीं, जिसका हमनवा बाप भी नहीं, वो भी कहता है अर्जुमन न कर, तुझे पत्थर मार के खत्म करूंगा, बाप बेटे से कह रहा है। और सार एक तरफ है, ये तने तनहा एक मामूली इंसान एक तरफ है। क्या नतीजा रहा, रिजल्ट क्या रहा? वो कहां गए? जहन्नम की भाड़ में अल्लाह जाने कहां रह गए। और आज सारी इंसानियत में नेक नाम हजरत इब्राहिम का बाकी, सारी इंसानियत हजरत इब्राहिम की औलाद नहीं, लेकिन दुनिया में कोई इंसान हो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नेक नाम सब में। यहूदी अपना बड़ा हजरत इब्राहिम को कहते हैं, ईसाई अपना बड़ा हजरत इब्राहिम को कहते हैं, इस्लाम ने यह कहा कि हुजूर जो मिल्लत लाए मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, ये तो तुम्हारे अब्बा इब्राहिम की मिल्लत है। और ये हिंदू कहते हैं, अल्लाह जाने सही या गलत, कहते हैं कि इनके यहां जो कुछ है वो सब हजरत इब्राहिम की बातें हैं जो उन्होंने बिगाड़ के कुछ की कुछ कर डाली। ये शिया हैं, उन्होंने लखनऊ में भी करबला बना रखा, लखनऊ में करबला है और हर शहर में इमामबाड़ा है और कितनी जगह, वो सारी दुनिया में करबले बनाते हैं। और तो करबला तो हकीकत तो कहीं है, इन्होंने कहीं बना रखे हैं। ये सब हिंदुस्तान के वालों ने, ये जो राम है ये राम कहते इब्राम था, असल में इब्रा तलफ इब्राम थी, इब्राम में से राम रह गए। और ये सीता ये हजरत सारा है, हजरत की अहलिया सीता। और वो जो मिस्र में किस्सा पेश आया था उसने उन्होंने रावण का किस्सा कर दिया।
और लक्ष्मण ये लूत हैं जो हजरत के भतीजे हैं, ये लूत का लक्ष्मण बना। और सारे मंदिर, सारे मंदिरों का रुख काबा की तरफ है। और ये जो हरिद्वार जाकर के और जाकर के गंगा जल लाते हैं, ये गंगा जल वो जो जमजम लाते थे उसकी यादगार है। और इस्लाम में है, अगर कोई मन्नत माने कि मैं फला काम हो जाए तो पैदल हज करूंगा तो पैदल हज करना पड़ेगा, ये एक इबादत है। उनके यहाँ पद यात्रा होती है, सारे हिंदुस्तान में से वहीं गंगा जल लेने के लिए हरिद्वार जाएंगे पैदल, बस में, साइकिल पर नहीं। तो ये सब, कुछ लोग ये कहते हैं कि ये सब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सारी तारीफ बिगाड़ करके पीछे कुछ कर दी उन्होंने। और ये जो उनके बरहमन हैं, ये हजरत इब्राहिम की औलाद है, जिनके पास दीन का पूरा ठेका उन बरहमनों के पास है, बरहमनों के पास दीन का पूरा ठेका है उनके पास। और इनके यही हजरत इब्राहिम की औलाद है और यही बरहमन उनके यहां सबसे ऊंची जात समझे जाते हैं। अल्लाह मियां से कम दर्जा नहीं है बरहमनों का, बरहमनों का दर्जा अल्लाह मियां से कम नहीं। ला इलाहा, बल्कि बात तो ये कहते हैं कि उनका जो भगवान है बरहमा, वो बरहमा हजरत इब्राहिम का नाम बिगाड़ा हुआ है। अल्लाह जाने, छोड़ो, गोली मारो उन्हें। मुझे तो ये कहना है कि हजरत ने खुद दुआ की थी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, क्या है, वज्अल्ली लिसान सिद्क़िन फिल आखिरीन। ये हजरत ने दुआ की थी कि मेरा नेक नाम पिछलों में बाकी रखिए अल्लाह। हजरत इब्राहिम ने दुआ की थी कि अल्लाह पिछलों में मेरा नेक नाम बाकी रखिए, तो अल्लाह ने उनका नेक नाम बाकी रखा है। और दुनिया की सारी कौमें जो जानती हैं या नहीं जानती है, जो मुशक्कस तौर पर नाम लेती है या जो बिगाड़ कर नाम लेती है, सब अकीदत से उनका नाम लेते हैं। और वो जो उनके मुकाबिल थे, जिनके पास इतना करोफर था कि उन्होंने जन्नतें बनाई थी और जिन्होंने खुदाई के दावे किए थे, कहां गए, घाटे में वो रहे या ये कमजोर बंदे रहे। और आगे बढ़ो, मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन की दास्तान है, फिर उससे आगे बढ़ो, ईसा अलैहिस्सलाम और उनके दुश्मन यहूदी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दुश्मन यहूदी, उनकी दास्तान है। उस दास्तान में यहूदी जितने मुट्ठी भर थे उतने ही हैं, और ईसाई जैसे कैसे भी हैं आज आधी दुनिया पर छाए हुए हैं। जिन्होंने जो इतने बेबस थे कि यहूदी ये दावा करते हैं कि हमने उनको सूली दे दी, कत्ल कर दिया, जिनकी कोई हैसियत बिचारों की उस वक्त नहीं थी, कोई बचाने वाला नहीं था, कहते हैं कि जिस घर में हजरत अपने शागिर्दों के साथ थे वहां कुल 12 हवारी थे, और वो 12 हवारी भी इतने कांप रहे थे कि बाहर पुलिस आ गई, दुश्मन आ गए, हम पकड़े जाएंगे। कुल 12 आदमी थे। आज दुनिया के सामने क्या है कि वो यहूदी उतने ही है और ईसाई जैसे वो कैसे हैं, साजिद आदि दुनिया में फैले हुए हैं। और सबसे आखिरी दास्तान सरकार मदीना की सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, उनके साथ मक्का की 13 साल जिंदगी में मक्का वालों ने क्या किया है। मदीना में आने के बाद में चैन से नहीं बैठने दिया है, 8 साल तक रात और दिन परेशान परेशान कर दिया है, बढ़ बढ़ करके हमले करने मदीना पर आते थे, ओहुद के अंदर मदीना पर चढ़ाए, अहज़ाब में मदीना पर चढ़ाए। एक वक्त आया कि अल्लाह ताला ने मदद फरमाई और हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह ने हजम अल अहज़ाब वहदहू, अल्लाह ने अकेले ही सारे अरब को पीछे कर दिए। फिर हुजूर के बाद से लेकर आज तक मुसलमानों की तारीख है, उस तारीख को पढ़ो, हमेशा कामयाबी उसी वक्त हुई है जब कम्युनिटी में ये 4 चीजें पाई गई हैं, और जिस कम्युनिटी में ये 4 चीजें नहीं पाई गई वो बड़ी से बड़ी कम्युनिटी है, सब खत्म हो गई, उनका कोई नामो निशान नहीं रहा। ये स्पेन, ये कुर्तुबा, ये ताशकन, यारकन, समरकन, बुखारा, मरगलान, ये इस्लाम के बाग थे, लहलहा रहे थे। आज वहां कुछ भी नहीं है, खिजा है। क्यों नहीं है?
یہ بڑی داستان دردناک ہے. کیوں نہیں ہے یہ داستان بڑی دردناک ہے؟ میرے استاد تھے, دارالعلوم دیوبند کے استاد تھے, پھر وہاں سے ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تھے, وہیں انتقال ہو گئے, وہاں ہاشم صاحب بخاری. وہ جب یہاں کمیونسٹوں کا قبضہ ہوا اس بخارا تاشکند سمرقند پر, تو یہ ہجرت کر کے ہندوستان میں چلے آئے تھے. بہت لوگ دنیا میں بخاری ہجرت کر کے چلے گئے ہیں. تو انہوں نے مجھے سنایا کہ کمیونسٹوں کا قبضہ ہوا, اس سے پہلے جو اسلامی حکومت تھی, اس اسلامی حکومت میں جو سزائیں دی جاتی تھی, تو وہ سزائیں مجھے سناتے کہ یہ وہ 18-19 سال تک وہاں رہے تھے, پڑھتے تھے, شادی بھی ہوئی تھی, پھر ہجرت کر کے چلے آئے تھے. تو اس لیے وہ سارا ان کو منظر ان کو معلوم تھا. انہوں نے عجیب عجیب قصے سنائے, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ مسلمان کون سی شریعت پر عمل کرتے تھے. اگر کوئی عورت بے پردہ کا مطلب چہرہ کھول کر بازار میں آ گئی, یہ نظر پڑ گئی, تو اس کی سزا یہ تھی کہ بازار ہی میں ایک اونچی چیز باندھی تھی, جیسے ہمارے یہاں جوار کے کھیت میں باندھتے ہیں چڑیا اڑانے کے لیے, پتا نہیں کیا کہتے ہیں اسے, ماڑا مانڈو, ایسا مارکیٹ میں جگہ جگہ باندھ رکھا تھا, اور اس عورت کو ننگی کر کے اس پر بٹھا دیا جاتا. وہ بیچاری چہرہ کھول کے آئی, اب سزا کیا ہے؟ گورنمنٹ کیا سزا دے رہی ہے؟ ننگی کر کے وہاں بیٹھے گی اور 24 گھنٹے وہی بیٹھی رہے گی, وہیں ہگے گی, وہیں مٹے گی, اور بھوکی پیاسی بیٹھی رہے گی. یہ سزا تھی؟ یہ کون سے اسلام کی سزا ہے؟ یہ میں نے ایک مثال دی کہ یہ سزائیں تھی. اگر وہ بے پردہ ہے تو سزا دو. کوئی اسلام میں جو معقول سزا ہے, یہ کون سی سزا ہے کہ چہرہ کھولا, تم نے ساری ننگی کر کے بٹھا دیا اور اوپر ماڑے پر بٹھا دیا ہے, اور وہاں بھوکی پیاسی پیشہ پخانا بھی سب وہاں کرے گی. کہتے ہیں کہ جب کمیونزم کی فوج بخارا میں داخل ہو رہی تھی, تو بخارا کے علماء میں یہ مناظرہ چل رہا تھا کہ خچر کی لید پاک ہے یا ناپاک ہے, یا مناظرہ ہو رہا ہے کہ خچر کی لید پاک ہے یا ناپاک ہے, اور کمیونزم کی فوج آ چکی ہے شہر پر. کیا کیا بیان کریں, اب نہ بیان کرنا یہ ٹھیک ہے. غرض حضور کے زمانے سے لے کر یہاں تک کی اپنی گھر کی داستان پر نظر ڈالو, ہمیشہ لٹیا ہماری ڈوبی ہے جب یہ چار چیزیں ہمارے اندر نہیں رہی. اور جب یہ چار چیزیں ہو گئی ہیں, تو معمولی مٹھی بھر آدمیوں نے کایا پلٹ دی. اسی بیت المقدس پر صلیبی جنگیں 500 سال تک لڑی گئی ہیں, اور کبھی مسلمانوں کا پلہ بھاری نہیں رہا. لیکن صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ, مٹھی بھر ان کے پاس فوج تھی, انہوں نے دان کھٹے کر دیے اور ایسی فتح کی کہ اس کے بعد سے لے کر 500 سال تک دشمن کو ادھر دیکھنے کی ہمت نہیں ہوئی. صلاح الدین ایوبی علیہ الرحمہ کے پاس کوئی بہت بڑی فوج نہیں تھی, ان کے پاس ایک تھوڑی سی چیز تھی, مگر تھی وہ کھرا سونا تھا, کھرے سونے نے کام کیے. تو میرے بھائیو, یہ زمانے کی انسانوں کی جو ہسٹری ہے, انسانوں کی تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ جس شخص میں اور جس کمیونٹی میں یہ چار باتیں ہوتی ہیں, وہ تو ہے مستثنا, وہ گھاٹے میں نہیں ہے, اور جن میں یہ چار باتیں نہیں ہیں, بالکل لیا نہیں ہے, تو 100% گھاٹے میں. چار میں سے ایک نہیں ہے تو 75% گھاٹے میں, 25% گھاٹے میں, دو نہیں ہیں تو 50% گھاٹے میں ہے, اور تین نہیں ہیں تو 75% گھاٹے میں, اور چاروں نہیں ہیں تو 100% گھاٹے میں. تو قرآن کریم نے یہ کہا کہ دیکھو, یہ دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے, لیکن استثناء ہے, ایکسیپشن ہے. کیا ہے؟ انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا يُؤْتِكُمْ أُجُورَكُمْ وَلَا يَسْأَلْكُمْ أَمْوَالَكُمْ. فرمایا کہ اگر تمہارے اندر ایمان ہوا, دو ان چار باتوں میں سے ایک آئی, اور تم اللہ سے ڈرتے رہے, وہ تینوں باتیں آ گئی. یہاں دو لفظوں میں وہ چاروں باتیں آ گئی. وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا, اگر تم ایماندار ہوئے, متقی اور پرہیزگار ہوئے, تو تینوں باتیں ہوں گی تو متقی پرہیزگار ہوگا. ایمان تو الگ ہے, وہ تو کرنے کا کام نہیں, وہ تو عقیدہ بلیف ہے, اور باقی تین عمل ہیں. تو یہاں دو جملوں میں وہ چاروں باتیں لے لی گئی کہ اگر تم ایماندار ہوئے اور پرہیزگار ہوئے, تو یؤتکم اجورکم, دیں گے وہ تم کو تمہاری مزدوری,
जॉब करता है ना आदमी, उसके आखिर में उसका क्या मजदूरी मिलती है, क्या कहते हैं मजदूरी को, जॉब तनख्वाह को क्या कहते हैं, पे मिलता है। तो अल्लाह फरमाते हैं अगर तुम्हारे अंदर ये दो बातें हुई तो हम तुम पे करेंगे, तुम्हें पेमेंट देंगे। यू तिकुम उजू रकुम, ये काय का पेमेंट है, जॉब कहाँ है, ये उजरत उजूर किस चीज का उजूर, अमल कहाँ है, अमल वही दुनिया जो खेल तमाशा थी, इनके हक में खेल तमाशा नहीं है, इनके हक में वो दुनिया संजीदा है। लिहाजा जो कुछ पूरी दुनिया की जिंदगी में करते रहे हैं उसका वेज क्या हुआ, उसका क्या मुजिज, ये वहां दुनिया में नहीं मिलने वाला, वो सब दुनिया की जिंदगी ऑफ होने के बाद फ्राइडे को मिलेगा, आखिर तो उसके उजूर मिलेंगे। देखो यहां से फर्क हुआ कि लहू लाइफ खेल तमाशा जो दुनिया है वो किसी और के हक में खेल तमाशा है, वो तो खेल खत्म और पैसा हजम, आगे कुछ नहीं। लेकिन जिनमें ईमान है, जिनमें तकवा और परहेजगारी है, उनकी दुनिया की जिंदगी खेल तमाशा नहीं है, उनका संजीदगी से किया हुआ काम है, और ये संजीदगी से किया हुए काम की तनख्वाह उजरत, उजरत इस दुनिया में नहीं, इसकी उजरत मरने के बाद है। युतिकुम उजूरकुम, देंगे वो तुमको तुम्हारे कामों की उजरत। और हमने जो दुनिया में कमाया है, फरमाया वो तुम्हारा है, हम उसमें से नहीं मांगते। वला यसअलकुम अमवालकुम, और तुमसे तुम्हारे अमवाल नहीं मांगते वो, बल्कि तुम जो करते हो उसकी उजरत देंगे। कुरान करीम में एक जगह पर है कि मैंने इंसानों को और जिन्नात को पैदा किया है अपनी बंदगी के लिए। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युत्इमून इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। फरमाया कि मैं तुमसे नहीं चाहता हूं कि तुम मुझे खिलाओ, जैसे बाप बुढ़ा होता है तो चाहता है कि औलाद कमा कमा के लाकर बूढ़े बाप को खिलाए, और खिलाना चाहिए, उसने जो बच्चा वो बच्चा था तो बाप ने कमा कर खिलाया है। अल्लाह फरमाते हैं कि मैं तुमसे ये नहीं चाहता हूं कि तुम मुझे खिलाओ, और मैं तुमसे रिस्क भी नहीं चाहता हूं। मा उरीद मिनकुम मिन रिज़्क़िन वमा उरीद आएंगी तुअमूनी, तुम मुझे खिलाओ और मुझे कमा कमा कर लाकर मेरे यहां तुम रिस्क दो, मैं नहीं चाहता हूं। फरमाए इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, अल्लाह ही निहायत ताकतवर सबसे बड़े रोजी पहुंचाने वाले हैं। सारी कायनात तो रोजी तो वो पहुंचा रहे हैं, उन्हें क्या जरूरी है कि बंदे कमा कमा कर अल्लाह मियां के रोजी भेजे। तो फरमाए अल्लाह को तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं, अल्लाह तो सबको थोड़ा ज्यादा माल सबको अल्लाह ही दे रहे हैं, अल्लाह को क्या करना है माल। अब सवाल पैदा होगा कि फिर मौल साहब आज जकात की छुट्टी कर देंगे और वो दरवाजे में बेचारे खड़े हैं, वो ऐसे ही खड़े रह जाएंगे, वो मस्जिद का कलेक्शन कर रहे हैं, वो तो आज बेकार हैं कि अल्लाह ने तो माल नहीं मांगते, सदर साहब मांगते हैं, इमाम साहब मांगते हैं। नहीं, समझो इसे, ये जो कुछ तुम खर्च करते हो ये तुम्हारा तुम्हारा अमल है, तुम्हारे लिए, अल्लाह के लिए इसमें से कुछ नहीं। इंसान जो खर्च करता है वो इंसान का अपना अमल है, और उसके लिए वो अमल रिकॉर्ड रहता है, और उसके उसका उसका अजर मिलना है। अल्लाह को ये माल नहीं पहुंचता, वो माल तो तुम दोगे ऑफिस में हो जाएगा और तुम्हारी मस्जिद में खर्च हो जाएगा। आपने माल टोकरी में डाला, वहां से ऑफिस में जमा हुआ, ऑफिस से मस्जिद में जमा हुआ, और तुम्हारे पानी में, बिजली में, इसमें उसमें, इमाम की तनख्वाह में, मस्जिद के खादिम की तनख्वाह में खर्च हो गया, और तुम्हारा अजर आखिरत में रिजर्व। तो इसलिए यहां जो कुछ एक जगह कुरान करीम में अल्लाह ताला ने यही बात समझाई है कि लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। ये तुम कुर्बानियां काटते हो ना, तो उन कुर्बानियों का गोश्त अल्लाह मियां कैसे नहीं जाता, वो तुम्हारे फ्रीजर में तुम भर देते हो, और उनका खून अल्लाह मियां क्या नहीं जाता, वो तुम्हारी नाली में बह जाता है। खून नाली में बह गया, गोश्त तुमने फ्रीजर में भर गया कि हमने कुर्बानी की, अरे कुर्बानी की तो गोश्त तो फ्रीजर में घुसा दिया, खून नाली में बह गए, ये अल्लाह के नहीं पहुंचता है। फिर कुर्बानी करने का हुक्म क्यों है, वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम, तुम्हारे जज्बात क्या हैं,
किस जज्बे से तुमने ये दिन ये कुर्बानी पेश की, ये जज्बे वहां पहुंचते और इसी जज्बे पर वहां अजर मिलेगा और इसी के लिए ये सब कुछ है कि इंसान के दिल के जो अरमान है, इंसान के दिल का जो इखलास है, इंसान के अल्लाह की बंदगी करने की जो दिल की ताकत और पावर है, उस पर सब कुछ वहां से ले मुरतब होने हैं। वो अल्लाह के यहाँ तुम्हारे दिलों का तकवा पहुंचता है और ये सब जाहिरी चीजें तो सब यहीं रह जाती। एक जगह पर एक ईद के ये खुतबे में, ईद उल अजहा के ये खुतबे में हुजूर ने फरमाया था कि देखो ये जो तुम कुर्बानी करते हो इसका खून का कतरा जमीन पर गिरे उससे पहले तुम्हारी मगफिरत कर दी जाती और उसके हर बाल के बदले में, खुर के बदले में, सींग के बदले में, सबके बदले तुम्हें निकली की जाती। फतीबू बेहा नफसन, ये जुमला समझाना था, फतीबू बेहा नफसन। हुजूर ने फरमाया जब तुम्हारा इतना फायदा है कुर्बानी में तो खुश दिली से कुर्बानी करो। फतीबू बेहा नफसन, खुश दिली से कुर्बानी करो, उस कुर्बानी को कोई बोझ मत समझो कि ईद आ गई $200 खर्च हो जाएंगे, नहीं कहें नहीं कुर्बानी करेंगे तो महल्ले वाले क्या कहेंगे, बच्चे क्या कहेंगे, कब्बा गोश्त भी आपने नहीं खिलाया, मरते क्या न करते, $200 का मेंढा लाए जवा किया, नहीं इसको बोझ मत समझो। फरमाया चीबू बेहा नफसन, खुश दिली के साथ कुर्बानी करो, उस कुर्बानी में तुम्हारा फायदा है, उसका कतरा गिरने से पहले तुम्हारी मगफिरत हुई, एक एक बाल के बदले में, खुर के बदले में, सिंह के बदले में तुम्हारी नेकियां लिखी, ऐसे काम में फिर दिल पर बोझ क्या। देखो मेरे भाइयों, इसी तरह से ये जो हम अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, चाहे जकात निकाले, चाहे सदके फितर निकाले, चाहे जिहाद फी सबीलिल्लाह में चंदा दें, चाहे गरीबों पर खर्च करें, किसी भी तरह से अल्लाह के दीन के लिए और अल्लाह के रास्ते के लिए खर्च करें, ये सारा खर्च करना इसे कभी लाशूर में, लाशूर ये पीछे छोटा दिमाग है, वो क्या काम करता है अल्लाह जाने क्या काम करता है, किसी को कुछ नहीं मालूम को क्या काम करता है। जैसे हवाई जहाज में ब्लैक बॉक्स होता है, इसी तरह का एक ब्लैक बॉक्स अल्लाह ने रख रखा है, वो क्या काम करता है कुछ नहीं मालूम, ये ब्लैक बॉक्स कल कयामत को अपना सब रिकॉर्ड पेश करेगा। तो इस लाशूर में भी ये नहीं आना चाहिए कि ये टैक्स है, टैक्स का जो मफहूम है ये कभी लाशूर में भी नहीं आना चाहिए। बहुत से लोग जकात का तर्जमा करते हैं इस्लामी टैक्स, गलत, ये तर्जमा करते हैं कि जकात यानी इस्लामी टैक्स, इस्लामी टैक्स क्या होता, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। जकात तो इबादत है, जैसे मैंने कहा था कि अल्लाह ने दो नेमतें दी है, एक बदन और एक माल, कुछ इबादतें बदन से मुताल्लिक है, कुछ इबादतें माल से मुताल्लिक है, टैक्स का मफहूम तो यहां किसी में आता ही नहीं। और जब टैक्स का मफहूम आएगा जहन में, चाहे लाशूर में आ जाए, तो फिर आदमी जैसे टैक्स चोरी करने के लिए जूते चौपड़े बनाता है, टैक्स बचाने के लिए कैसे कैसे धंधे करता है, वो धंधे यहां भी सोचेगा और यहां भी कोशिश करेगा कि किसी तरीके से जकात वाजिब ना हो या कम से कम वाजिब हो। हालांकि ये तो इबादत है, मेरे पास कुछ नहीं, मैं कुछ अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करूं, एक सवाल है, लेकिन ये मेरे भाई हैं इनको अल्लाह ने 10 रुपए दिए, 10 रुपए तो हैं, अरे 1 रुपया खर्च कर अल्लाह के रास्ते में, और ये अल्लाह के रास्ते में जो खर्च करा वो तो तेरे लिए जमा हो रहा है। ये कह के नहीं मैं साहिब निसाब बनूंगा और मुझ पर जकात वाजिब होगी तब दूंगा, ये क्या बात हुई, तुझे अल्लाह ने 10 रुपए दिए हैं, ये कोई मामूली नेमत है, आज दुनिया में करोड़ों इंसान है जिनके पास 10 रुपए भी नहीं, खाने को रोटी नहीं, सोने को पढ़ने को बिस्तर नहीं है, रहने को घर नहीं है, फुटपाथ पर सोए हुए हैं, तुझे अल्लाह ने सब नेमतें दी हैं। हदीस शरीफ में फरमाया गया, मन असबहा मुआफन फी जसदी इंदहू कूत आमिनन, मन असबहा मुआफन फी जसदी आमिनन फी सरदी इंदहू कूत योमिही फकअन्नमा हीज़त लहु दुनिया। फरमाया अगर 3 चीजें तुम्हें हासिल है, जिस्म तन दुरुस्त बॉडी हेल्थी, जिसने सुबह की दरा हाले वो अपने जिस्म में तंदुरुस्त है, मन असबह आमिन फी जसदी, क्या मन असबह भूल गया मैं, वो तो
तुम्हें लुकमा देते नहीं हो पीछे से, हाँ मुआफन, मन असबाह मुआफन थी जसदी, मुआफन के माने कोई बीमारी नहीं है, अल्लाह के फजल से सर से पैर तक तंदुरुस्त है। और अपनी कुटिया में, कुटिया समझते उर्दू का लफ्ज है, छोटा सा घर है, झोंपड़ी तो बहुत बड़ी होती है, झोंपड़ी तो बहुत बड़ी होती है, कुटिया तो जरा सी होती है, अपनी कुटिया में मुतमईन है, कोई फियर डर नहीं, आमिनन फी सरबिही, उसके पास 24 घंटे का गुजारा है, इंदहु कूतु यौमिही, उस दिन का गुजारा खाना पीना उसके पास है, ये तीन चीजें हैं। तो हुजूर ने फरमाया गोया सारी दुनिया सिमट कर उसके पास आ गई, फकान्नमा हिजत लहु दुनिया, गोया सारी दुनिया सिमट कर उसके पास आ गई। आज अल्लाह ने आप हजरात को जो इन मुल्कों के रहने वाले हो, अल्लाह ताला ने ये तीनों नेमतें दे रखी है, उन नेमतों का शुक्र बजा लाओ। अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र बजा लाया जाता है तो अल्लाह नेमतें बढ़ाते हैं, और नाशुक्री, और नाशुक्री की राहें अलग अलग हैं, नाशुक्री की राहें अलग अलग हैं। वो किस्सा लंबा याद है हदीस का, कि अल्लाह ने तीन बंदों को आजमाना चाहा था, एक अंधे को, एक कोड़ी को, और एक पता नहीं क्या को, गंजे को। तो फरिश्ता भेजा था, उनसे पूछा था तेरी डिजायर क्या है, तो उसने कहा मेरा गंज दूर हो जाए, उसने कहा मेरे सफेद दाग खत्म हो जाए, उसने कहा मेरा ये हो जाए। तो उस फरिश्ते ने हाथ फेरे और वो बीमारियां दूर हो गई, और हरेक से कहा कि तुझे कौन सा माल पसंद है, तो एक ने कहा गाय पसंद है, एक ने कहा ऊंट पसंद है, एक ने कहा बकरी पसंद है, एक ऊंट दे दिया इसे, एक गाय दे दी उसे, एक बकरी दे दी, चला गया। अल्लाह ने उन तीन जानवरों में बरकत दी, जिसकी एक बकरी से सारा मैदान भर गया, जिसके एक ऊंटनी से सारा मैदान भर गया, इसकी एक गाय से सारा मैदान भर गया। फिर वो फरिश्ता उसी हालत में आया, पहले के पास आया, और उसने कहा देखो भाई मैं मुसाफिर हूं, मेरा ऊंट मर गया है, सवारी नहीं है, मुझे इंडिया जाना है, रास्ता बहुत दूर है, तुझे अल्लाह ताला ने बहुत ऊंट दे रखे हैं, मुझे एक ऊंटनी दे दे। तो उसने कहा तेरे जैसे चंदा करने वाले तो हर जोहर की नमाज के बाद खड़े होते हैं, और मेरे पास खर्च करने के लिए राहें बहुत हैं, घर से खत आता है, लेटर आता है, बहन का लेटर आता है, चचा का लेटर आता है, फूफी का, गांव के हर आदमी का लेटर है, मैं तो लेटर पढ़ते पढ़ते थक गया, और तुम्हारे लोगों को कहां से उठनी दूंगा। तो उसने कहा आप मुझे पहचानते नहीं, मैं पहचानता हूं आपको, आप एक अरसा पहले गंजे थे और सारी दुनिया आपसे घिन करती थी, और ढेला आपके पास नहीं था, अल्लाह ने आपको बीमारी दूर की, अल्लाह ने आपको ये माल दिया। उसने कहा कहां की बात करता है यार तू ख्वाबो ख्याल की, ये तो मेरे बाप दादा से ऊंट चले आ रहे हैं, कहा मेरे बाप दादा से ऊंट चले आ रहे हैं। उसने कहा अगर तू गलत है, गलत कह रहा है, तो अल्लाह तुझे वैसा ही कर दे जैसा तू था, और ये कहकर आगे बढ़ गए। आफत आई, सारे ऊंट खत्म, था वैसा के वैसा गंजा फिर हो गया। दूसरे के पास गया, उसने भी ऊंट, गाय वाले ने भी यही किया, उससे भी उसने कहा अगर तू झूठ बोलता है तो अल्लाह जैसा तू था वैसा ही करे। उस पर भी आफत आई, सारे जानवर मर गए, था कल्लाश का कल्लाश हो गया, सूखे दाग फिर आ गए। उस बकरियों वाले के पास गए, उससे जाकर उसने भी यही बात कही कि मैं गरीब आदमी हूं, मुसाफिर हूं, रास्ते में मुझे हेल्प की, ताउन की जरूरत है, मैं आपसे एक एक बकरी की दरखास्त करता हूं। तो उस बंदे ने कहा कि मेरे मौला का बड़ा शुक्र और करम है, चंद दिन पहले मैं अंधा था, मुझे कुछ नजर नहीं आता था, एक पैसा मेरे पास नहीं था, अल्लाह ने मेरी आंखें अपने फजल से ठीक कर दी, और अल्लाह ने अपने फजल से मुझे इतनी बकरियां दी हैं, एक नहीं, जा रेवड़ में से तू जितनी चाहे ले जा, का एक नहीं, रेवड़ में से जितनी चाहे ले जाए। वो तो फरिश्ता था, उसको क्या करनी थी बकरियां। उसने कहा कि अल्लाह ने तुम तीनों को आजमाया, मालूम है तीनों एक ही गांव के हैं, मालूम है तीनों एक ही गांव के हैं, एक दूसरे को जानते हैं। उसने कहा कि अल्लाह ने तुम तीनों को आजमाया, और तुम्हारे तेरे दो साथियों का माल तबाह कर दिया, और अल्लाह तेरे माल में बरकत अता करना, और ये कहकर चला गया। ये हदीस शरीफ में लंबा किस्सा है, और फजाइल की किताबों में कहीं आप हजरात ने पढ़ा होगा। इसलिए मेरे भाइयों, बकरियां जो अल्लाह ने माल दी थी उसका शुक्रिया ये नहीं है कि आप मस्जिद में बैठकर पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह इबादत और तस्बीह है, लेकिन ये जो माल है इसका शुक्र तो ये है कि इस माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तो वो शुक्र अदा होगा। सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह पढ़ने से शुक्र अदा नहीं होगा, वो अलग तस्बीह है, अलग सवाब है,
इस माल का शुक्र ये है, अल्लाह ने आपको इल्म दिया है, उसका शुक्र क्या है? उसका शुक्र ये है कि कोई भी बंदा मसला पूछने आए, बात पूछने आए, बताइए, ये शुक्र है उसका। तस्बीह पढ़ना है, उसका शुक्र थोड़ी। तो हर चीज का शुक्र की लाइन अलग है। लिहाजा अल्लाह ताला की नेमतों का अगर शुक्र बजा लाया जाएगा तो अल्लाह ताला उस नेमतों को बढ़ाते हैं, इजाफा फरमाते हैं। कभी चैलेंज है, कोई दुनिया में से एक एग्जाम्पल लाओ कि एक माल वाला अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की वजह से गरीब हो गया। ढूंढो कयामत की सुबह तक ढूंढो और एक एग्जाम्पल मिले लाओ मेरे पास कि एक अल्लाह का बंदा माल वाला था और वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की वजह से कल्ला से हो भूखा मरा। और तुम कहो तो मैं हजारों लाखों मिसालें तुम्हें देने के लिए तैयार हूं कि लाखों का बैंक बैलेंस है और खाने के लिए रोटी और प्यासा बढ़ गया और बैलेंस देकर गए। लाखों का बैलेंस है, डॉक्टर ने पाबंदी लगा रखी है, ये नहीं खा सकते, ये नहीं खा सकते, ये नहीं खा सकते, ये नहीं खा सकते, ये नहीं खा सकते। फिर डॉक्टर साहब क्या खाऊं? तो कहा भैंस का अंडा खाओ। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि देखो ये दुनिया की जिंदगी तो खेल तमाशा है। अलबत्ता ये ईमान वाले हैं, परहेजगार बंदे हैं, उनके जो दुनिया की जिंदगी के काम है वो संजीदा काम है, वो खेल तमाशे के काम नहीं है। और उन कामों के सबके उजूर अल्लाह ताला तुम्हें देंगे। और दुनिया में अल्लाह ये नहीं चाहते कि तुम कमा कमा कर अल्लाह को माल दो। वला यसअलकुम अमवालकुम। तो इसलिए मैंने अर्ज किया, मैंने कि दुनिया में इंसान जो कुछ अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है वो तो एक इबादत है जो अल्लाह ने माल से मुताल्लिक की है। उस इबादत में ये दिमाग में कभी वसवसे के दर्जे में भी नहीं आना चाहिए कि ये हम पर एक बोझ है, एक टैक्स है, एक जुर्माना है, एक दंड है, एक तावान है, मरेंगे क्या नहीं करेंगे, देना ही पड़ेगा, मस्जिद वाले मांग रहे हैं, अगर नहीं करेंगे तो नाक कटेगी, कि लो ये नमाज यहां पढ़ता है और $100 नहीं देता। नहीं, इससे सवाब जाये हो जाता है मेरे भाइयों, इससे सवाब जाये हो जाता है। सवाब पूरा कंप्लीट उस वक्त मिलता है जब आदमी के जो दिल की कैफियतें हैं वो जितनी तुम्हारी कैफियतें हाई होंगी इतना तुम्हारा सवाब बढ़ेगा। कहीं खर्च करो, ज़कात अदा करो, वहां भी दिल की कैफियतों को मलहूज रखो। सदका फितर दो, वहां भी ये कैफियतें मलहूज रखो। किसी गरीब को मदद करो, किसी रिश्तेदार की मदद करो, किसी इस्लामी काम में दो, मस्जिद के लिए दो, जिहाद के लिए दो, किसी भी दीनी काम के लिए खर्च करो। अपने दिल की निगरानी करो और दिल के जज्बात को बड़े से बड़े ऊंचे रखो। तुम्हारा एक डॉलर भी लाखों रुपए का काम करेगा। और अगर जज्बात बिगड़ गए तो लाखों डॉलर भी राख का ढेर हो गए, राख का ढेर हो जाएंगे लाखों डॉलर भी। ये बातों मैंने आयतें तो बहुत लंबी पड़ी थी, मगर अब एक आयत में वक्त गुजर गया, बाकी आयतें फिर यार जिंदा सोहबत बाकी। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।